हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। सर्दी का मौसम आते ही खांसी, जुकाम और कफ की प्रॉब्लम हर किसी को होने लगती है और बच्चा हो या बड़ा, कोई भी इस प्रॉब्लम से बच नहीं सकता। और कुछ लोगों को तो पूरी सर्दियां ये प्रॉब्लम बनी रहती है। ऐसे में बार बार बाहर की दवाइयां लेने से हमारी हेल्थ पर बुरा असर होता है और इन दवाइयों के बहुत सारे साइड इफेक्ट भी होते हैं। खास करके छोटे बच्चे और बूढ़े लोग जिनकी इम्यूनिटी वीक होती है, बार बार उनको बाहर की दवाइयां देने से उनकी हेल्थ पर इसका बुरा असर होता है। इसके बजाय हमारी किचन में ही बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको अगर हम सही तरीके से इस्तेमाल करें तो सर्दी खांसी से हमें तुरंत राहत मिल सकती है। ऐसी ही एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे आपकी सर्दी खांसी, गले में जमा कफ, सीने की जकड़न, नाक का बहना और सर्दी से होने वाले सर दर्द और बुखार में भी आपको आराम मिलेगा। ये रेमेडी बहुत ही इफेक्टिव है और इसको बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और आप इसको 3 से 4 दिन तक इजीली स्टोर करके रख सकते हैं और छोटे बच्चों से लेकर के बड़ों तक सभी को इसे दे सकते हैं। तो आज की वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में 1 कप पानी डाल देंगे। अब पानी को आप थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें कुछ ऐसी चीज़ें ऐड करने जा रहे हैं जो कि आपकी छाती में जमा कफ और कोल्ड से आपको बहुत ही जल्दी राहत देंगी और इसके साथ साथ अगर आपको खांसी और गले में दर्द की प्रॉब्लम है तो उससे भी आपको बहुत ही आराम मिलेगा। सबसे पहले हम इसमें 10 से 12 काली मिर्च के दाने डालेंगे। काली मिर्च को आप हल्का सा क्रश करके डाल दीजिए। काली मिर्च गले के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। काली मिर्च आपको खांसी, जुकाम, गले में दर्द सभी चीज़ों से छुटकारा दिलाती है क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होती है और इसमें काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं और आपको खांसी से बचाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे 2 लौंग के दाने। 2 लौंग को आप हल्का सा कूट लीजिए, हल्का सा क्रश कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए। लौंग भी एंटीबैक्टीरियल होता है जो कि खांसी की वजह से गले में पैदा होने वाले दर्द से आपको बहुत ही जल्दी आराम देता है। इसके साथ साथ ये बलगम को भी हटाता है। अब जो अगली चीज़ हम इसमें डालने जा रहे हैं वो है 1 चम्मच अजवाइन। फ्रेंड्स, अजवाइन एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है और सर्दी, खांसी, सीने की जकड़न और कफ से आपको तुरंत राहत देती है। इससे गले में जमा कफ और खांसी, जुकाम बहुत ही जल्दी दूर हो जाता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच सौंठ पाउडर। सौंठ यानी कि जो अदरक सूख जाती है उसको पीस करके पाउडर बनाया जाता है, उसे सौंठ बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये तो आप जानते ही हैं कि अदरक जो है वो सर्दी जुकाम के लिए सबसे बेस्ट रेमेडी होता है और हमारी किचन में हमेशा अवेलेबल होता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन ज़्यादा होते हैं और अगर किसी को कफ वाली खांसी है, खास करके बलगम वाली खांसी है, तो उसको अदरक दूध में उबाल करके ज़रूर पीना चाहिए। इससे गले में जमी, छाती में जमी सारी कफ आपकी निकल जाती है और इसके साथ साथ गले के दर्द और खांसी से भी आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। अगली चीज़ हम इसमें डालेंगे फ्रेश तुलसी के पत्ते। 5 से 6 तुलसी के पत्ते आप इसमें मिला दीजिए। तुलसी एंटीबैक्टीरियल होती है और सर्दी, खांसी, जुकाम और कफ से आपको बहुत ही जल्दी आराम देती है। फ्रेंड्स, तुलसी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है और सर्दी खांसी से होने वाले बुखार में भी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। अब अगली जो चीज़ हम इसमें डालेंगे वो कफ को ठीक करने में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और ख़ास करके ये विंटर्स में ही मिलती है। इसे हम कच्ची हल्दी कहते हैं। ये अदरक जैसी दिखती है और आपको सब्जी मार्केट में ये आराम से मिल जाएगी। कच्ची हल्दी को आप छील करके इस तरह से कद्दूकस करके इस काढ़े में मिला दीजिए। इससे आपकी कफ और खांसी सभी में बहुत ही राहत मिलेगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है। फ्रेंड्स, अगर आप दूध पीना चाहते हैं और दूध आपको डाइजेस्ट नहीं होता है, खास करके सर्दियों में, तो आप दूध में कच्ची हल्दी मिला करके पीजिए। इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इस तरह से दूध बना करके आप पूरी सर्दियों में ले सकते हैं, यहाँ तक कि छोटे बच्चों को भी आप दे सकते हैं, उससे भी इनको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है।
तो फ्रेंड्स इस तरह से ये इस हल्दी को कद्दूकस करके हम इसमें मिला देंगे। आप चाहें तो हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होता है क्योंकि उसमें और भी चीज़ों की, मसालों की मिक्सिंग होती है। ये कच्ची हल्दी जो कि विंटर्स में ही मार्केट में मिलती है, ये सर्दी खांसी से लड़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और इफ़ेक्टिव होती है और आपको सर्दी खांसी से तुरंत राहत देती है। फ्रेंड्स अब हम इसमें सर्दी खांसी और कफ से लड़ने में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव चीज़ डाल रहे हैं और वो है ये गुड़ आपको विंटर्स में मिलता है और सर्दी खांसी से लड़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। इसकी तासीर गर्म होती है। ये हमारे गले में जमा कफ और खांसी को बहुत ही जल्दी दूर करता है और गले में होने वाली खराश और दर्द से भी हमें राहत देता है। इससे हमारे शरीर को काफ़ी गर्मी मिलती है और पूरी सर्दियां आप अगर इसे रेगुलर बेसिस पे खाएंगे तो आपको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। गुड़ डालने से आपको इतने सारे फ़ायदे तो मिलते ही हैं, इसके साथ साथ इस काढ़े का टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा जिससे बच्चे भी इसको बिल्कुल आराम से पी सकते हैं। फ्रेंड्स अब हम इसमें डालेंगे 2 छोटी इलायची। छोटी इलायची को थोड़ा सा आप दरदरा कूट लीजिए और इसमें डाल दीजिए। छोटी इलायची आपको बंद नाक, गले में दर्द और खराश से बहुत ही जल्दी आराम देती है। इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करके आप बॉईल कर लीजिए। इस काढ़े को हमने तब तक पकाना है जब तक इसकी क्वांटिटी कम रहकर आधी रह जाएगी। आपने 1 गिलास पानी डाला था तो ये पक करके आधी क्वांटिटी में रह जाएगा। तब तक आप इसे बॉईल करिए और इस तरह से बॉईल होने के बाद आप गैस को ऑफ कर दीजिए और इस काढ़े को आप छान करके अलग कर लीजिए और बिल्कुल ठंडा करके आप इसे ले सकते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ आपको इसे किस तरह से लेना है। इस काढ़े को आप अगर किसी बड़े को दे रहे हैं तो दिन में 3 बार आपको 2-2 चम्मच के काढ़ा लेना है और अगर छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो दिन में 2 बार 1-1 चम्मच आप छोटे बच्चों को इसे दे सकते हैं। ये सर्दी खांसी से लड़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बाहर की दवाइयों के बजाय बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। आप इसे 2 से 3 दिन तक बिना फ्रिज के आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और बच्चे और बड़ों दोनों को दे सकते हैं। करती हूँ कि आपको आज की मेरी वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे जिससे और भी लोग इसका बेनिफिट ले सकें। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए